इस गाड़ी में मोबिल लीक का समस्या आ रहा था भाई लोग। तो फिर इसको हम लोग खोले तो देखें, फिर उसके बाद मोबिल पलटी किए, निकाले और नया डाले हैं। फिर तब जाकर के ये ठीक हुआ है। और इसको फिर हम लोग अब कसेंगे और ग्राहक का रिव्यू लेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।